अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? क्या हाल है? दूसरे वाले से भी करें, दूसरे वाले हैंड से ना, दूसरे वाले से अब वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? इस वाले से करें, इस वाले से नो, इस वाले से करें, इस वाले से। वालेकुम अस्सलाम। नो मामा, मामा दूसरे वाले से। शाबाश शाबाश शाबाश। अस्सलाम वालेकुम। मेरे सर पे बैठा है पगले। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? क्या हाल है? आप इसे क्यों नाराज हो गए हो? आए माँ सद के, इतना गुस्सा, इतना गुस्सा। आपने नहीं खाना दिया पीरू को, खाना नहीं दिया इसलिए नाराज हो गए हो। ऊपर तो देखो, ऊपर तो देखो मेरे मिट्टू। ओए ओए, इतना गुस्सा नहीं करते आप ही के साथ, इतना तो गुस्सा नहीं करते, इतना तो गुस्सा नहीं करते मिट्टू के। इतना गुस्सा करते हो, इतना गुस्सा करते हो। अब तो मेरे बच्चे बिट्टू हो।